अज ही असां एक फैज़ाबिलिटी रिपोर्ट पेश करेंदे पे अपने दोस्तों वास्ते। अल्लाह पाक सानू हक ते सच बोलने की तौफीक दा फरमाए, क्योंकि पाकिस्तान दे विच इतनी महंगाई दे बावजूद ही अल्हम्दुलिल्लाह एक मुनाफा बख्श बिजनेस है शीप फार्मिंग। क्योंकि जो सादे नॉलेज दी असां बयान हुआ करनी है, इख्तलाफ राय कोई होवे तो कमेंट्स दे विच आगाह कर सकदे हो। जो सादे नॉलेज दी ना हो सी तो वो सादे नॉलेज दी आवड़ सी, क्योंकि ज़िंदगी पूरी स्ट्रगल करन दा ना है तो असां यानी कि सिखांदा ही आवना है तो सीखदा ही आवना है। तो माशाल्लाह जनाब भेड़ फार्मिंग के मुतल्लिक सारे दोस्त काफ़ी सारे मैसेज करे भाई कितने फीसद बच्चे देनी हैं 100 दे विचों, और इन्हां दी पूरी फैज़ाबिलिटी रिपोर्ट होनी चाहिए। तो 100 दे विचों लोग आखते जी कितने फीसद सिंगल बच्चा देनी और कितने फीसद डबल बच्चा देनी। तो सादे कोल अल्हम्दुलिल्लाह सिंगल भी आने डबल भी आने, लेकिन असादा ईमान सादा यकीन है कि जो करीम ज़ात चाहती है वही कुछ थींदा है। जो अल्लाह पाक जैनू एक देवे तो कैनू दो देवे, लेकिन अगर आवाम दे एक दिल नू मुतमैन करन वास्ते तो तकरीबन 70 तो 75% सिंगल बच्चे दी पैदाइश है और 30% या 25% डबल दी है और 5% या 10% ज़्यादा त्राए बच्चों की डिलीवरी है। त्राए बच्चों वाला यानी कि सादा जिथे दिल मुतमैन है असा ज़्यादा खुश सिंगल बच्चे दे उत्ते होने, क्योंकि गर्मी का बच्चा थोड़ा जियां पालना औखा है और सर्दी का बच्चा पालना सौखा है। सर्दी के बच्चे नू असां वंडा यानी कि खुराक बेबी किड्स कोई भी दे के बच्चे की अच्छी ग्रोथ इंसान करवा गेंदा है, और गर्मियों के बच्चे की ये चीज़ां बंदा नहीं दे सकता, क्योंकि जानवर गर्म है तो इन्हां दी थोड़ा एहतियात करनी पौंदी, इन्हां नू तलखी ज़्यादा थींदी है तो बंदा कोशिश करेंदा है कि माँ का मिल्क पीवन या इन्हां नू सब चारे दे ऐसा ऐसा यानी कि कम खुराक दे विच इन्हां नू पालना पौंदा, थोड़ा टाइम ज़्यादा लग पैंदा है। उस तो बाद इन्हां दी डिलीवरी की गल करां तो 5 महीने पूरे करके 6वें महीने डिलीवर कर दियां, और डिलीवर करन तो बाद फौरन जनाब बहुत जल्द तो जल्द जी क्रॉस थींदी है तो वो 40 दिन के अंदर अंदर क्रॉस हो जाती है। 40 दिन तक अगर जी लेट तो लेट थींदी है तो ब्रीडर होना लाजमी है, तो वो यानी कि 3 महीने गिनती है, यानी कि 90 दिन का स्टे कर दी है भेड़। उस तो बाद वो क्रॉस हो जाती है जी यानी कि ज़्यादा भी लेट होवे। समझ आ गई है ये है यानी कि ब्रीडर होना बहुत लाजिम है। कोई फार्मिंग ये गोड फार्मिंग करते पे शी फार्मिंग करते पे तो आदे कोल ऑलरेडी ब्रीडर होना मौजूद है। ये हुण सामने एक भेड़ आई है तो ये हुण बड़े दूर तो गिन के आन, लेकिन कौन आई हीट दुते कौन आई तो क्रॉस नहीं हो सकी। तो सादा यानी कि एक्सपीरियंस जिते तक 8-9 साल का सादा तजर्बा है अल्हम्दुलिल्लाह, तो असां काफ़ी हद तक मुतमैन हाँ इस शी फार्मिंग दुते, क्योंकि माशाल्लाह ब्रीड भी अच्छी आंदी पई है और बीमारियां बहुत कम हैं, और इस तो इलावा जनाब खुराक का खर्चा बकरी तो बहुत कम है अल्हम्दुलिल्लाह शीप दे विच, और इसकी ब्रीड बहुत तेज़ी दे नाल बढ़ती है, बहुत तेज़ी दे नाल वधदी है। भावें बच्चा एक भी देंदी उसके बावजूद ही बहुत तेज़ी नाल ब्रीड इसकी आंदी है, यानी कि एक बच्चा आंदा है तो बच्चा माशाल्लाह बहुत जल्दी सेहतमंद हो वैंदा है। उस तो बाद 10 क्रॉस हो वैंदियां माशाल्लाह, दूजी ब्रीड भी बहुत जल्दी आ वड़दी है। तो इस करके शी फार्मिंग उत्ते असां तो बहुत ही मुतमैन अल्हम्दुलिल्लाह। जिहड़ा बंदा जिथे शौक करदा पिया होंदा हर बंदा उसे उत्ते मुतमैन होंदा, लेकिन असां अल्हम्दुलिल्लाह शी फार्मिंग उत्ते काफ़ी हद तक 100% मुतमैन और माशाल्लाह प्रॉफिटेबल कारोबार है। और अल्हम्दुलिल्लाह सानू अच्छी खासी जो सादे रिज़्क नसीब दे विच करीम ज़ात लिखो है जरिया हर चीज़ का अलहदा अलहदा होंदा, कैनू कै जरिए नाल देंदे कैनू कै जरिए नाल देंदे। अल्हम्दुलिल्लाह सानू शी फार्मिंग दे करीम ज़ात जो सादे नसीब दे रिज़्क लिखो है तो अल्हम्दुलिल्लाह तो असां भी कमांदे पे और माशाल्लाह सीखण नू बहुत कुछ मिलता पे। और अल्हम्दुलिल्लाह जानवर ज़्यादातर एक्टिव रहंदे तो फार्मर खुशहाल। मेन मकसद है चारे की इतनी किल्लत कोनी, ग्रेविंग भी करवा सकते हैं, नॉर्मल तो नॉर्मल चारा इन्होंने खिलवा के तो इन्हों पेट भरा वैंदा है, फार्मर भी खुशहाल थी वैंदा है, जानवर ही अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद रहा है। सेहतमंद रहा है तो जो दोस्त है बाप अगर विजिट करेंदा है आंदा है देखण फार्मिंग नू और जानवर देखण आंदा है तो उसका भी दिल मुतमिन थींदा है, उसका भी शौक बढ़ता है और उसका भी दिल थींदा है कि मैं भी फार्मिंग करा। या फार्मिंग दे विच अगर नहीं भी आ सकता अफोर्ड नहीं कर सकता तो उसके बावजूद ही शौक देख के तो दिल मुतमिन थींदा है कि यार अच्छा शौक है और माशाल्लाह सेहतमंद जानवर है। तो बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही आसान बिजनेस है शी फार्मिंग का, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त फार्मिंग है।